जय हिंद दोस्तों। आज हम लोग कुछ साइंस के मोस्ट इंपोर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को याद करेंगे जो कई एग्जामों में कई बार पूछा गया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे आंख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित कौन करता है? परितारिका। पर्वतों पर ठंड महसूस होने का क्या कारण है? वातावरण के कम दबाव के कारण। दूध में वसीय तत्व किस मौसम में कम हो जाता है? बरसात में। नॉन स्टिक रसोई के बर्तन पर किसकी परत होती है? टेफ्लॉन की। किस लोहा में कार्बन की प्रतिशतता सबसे कम होती है? पिटवा लोहा में। गंदे सार्वजनिक मूत्रालय में से कौन सी गैस निकलती है? अमोनिया गैस। थैंक यू। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।